एक छोटा सा गांव समंदर के किनारे बसा होता है। सब कुछ शांत होता है, लेकिन अचानक एक भयानक समंदर का तूफान आ जाता है। तेज हवा चलने लगती है, लहरें आसमान तक उठती हैं और लोग डर के मारे अपने घरों में छुप जाते हैं। इसी दौरान एक छोटी सी लकड़ी की नाव तूफानी लहरों पर डगमगाते हुए किनारे की तरफ बह रही होती है। नाव में एक नवजात बच्चा जो मुलायम कपड़े में लिपटा होता है खड़ा होता है। किनारे पर खड़ा एक छोटा सफेद पपी नाव को देखता है और बिना किसी हिचकिचाहट के समंदर में कूद जाता है। तूफान की तेज लहरों से जूझते हुए वो तैरता है और धीरे धीरे उस नाव तक वहां पहुंचकर वो नाव को खींचते हुए किनारे की ओर ले जाने लगता है। लहरें कभी उसे ढक देती हैं, कभी वो ऊपर आ जाता है, लेकिन वो रुकता नहीं, हार नहीं मानता। बड़ी मेहनत के बाद वो नाव को किनारे तक खींच लाता है। फिर वो बच्चे को एक पुराने टूटी फूटी नाव वाले शेड में ले जाकर उसके पास लेट कर उसे अपनी गर्माहट देता है। 2 दिन बाद जब मौसम साफ होता है, रेस्क्यू टीम इलाके की तलाशी लेती है। जब वो लोग उस पुराने शेड में पहुंचते हैं तो हैरान रह जाते हैं। पप्पी उस बच्चे के पास लेटा होता है, जैसे वो उसकी हिफाजत कर रहा हो। उस दिन से पप्पी और बच्चा एक दूसरे की जिंदगी का हिस्सा बन जाते हैं।